अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब वीडियो। आज की वीडियो उन क्रिएटर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है जो फनी कंटेंट यानी फनी वीडियोस वगैरह बनाते हैं। इस वीडियो में तकरीबन 60 से ज़ायद फनी साउंड इफेक्ट्स आपको मिलेंगे जो खिज़र उमर और दूसरे क्रिएटर्स अपनी वीडियोस में यूज़ करते हैं। और याद रहे, ये साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल कॉपीराइट फ्री हैं। इन साउंड्स के यूज़ से आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। Bonk.